फ्रेंड्स, एक्सपर्ट टेक्निकल ट्यूब में आप सबका स्वागत है। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कुछ लोगों का मैसेज देख के। उनको चाहिए i3 प्रोसेसर कंप्लीट, मतलब पीसी बिल्ड करना है i3 का। अब बजट फ्रेंडली होना चाहिए, यानी कि पॉकेट फ्रेंडली पीसी। तो मैं आज ये पीसी आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ कि आप कैसे ऑनलाइन इसको बनाएंगे। और इन्होंने बोला कि ऑनलाइन प्राइस भी, लिंक भी भेजिए, तो मैं लिंक के साथ आप लोगों को ये पीसी बिल्ड करना बता रहा हूँ। तो आप लोग देखिए, ये लगभग आपको 7,000 7,500 के करीब में ये पीसी बिल्ड होगा, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने जो पीसी आपको बनाया है, फिजिकली दिखाया है, वो मैंने परचेज़ किया था OLX से सेकेंड हैंड। तो वो मेरे को काफ़ी चीप पड़ा था। उस बजट रेंज में अब पीसी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि काफ़ी महंगाई बढ़ गई है। और मीन्स मैंने देखा है ऑनलाइन और ऑफलाइन में काफ़ी डिफरेंस हो जाता है। तो अगर आप ऑनलाइन में बनाएंगे तो ये लगभग 7,000 7,500 के करीब जाएगा। ऑफलाइन इसी को जाके अगर ऑफलाइन सर्च करते हैं, जाते हैं अपने लोकल मार्केट में, तो ये मेरे ख्याल 5 5,500 तक का या 6,000 तक का बन जाएगा। चलिए मैं अब अपने क्रोम पे ले चलता हूँ आपको और दिखाता हूँ। अब ये देखिए, ये है प्रोसेसर i3 थर्ड जनरेशन। ये है ऑनलाइन 1,500 रुपये मिल रहा है अमेजन पे, ठीक है। आप इसको ले सकते हैं। ये है 3.3 गीगाहर्ट्ज़ तक का इसका स्पीड है। और ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर i3 का थर्ड जनरेशन। इसका जो कंपेटेबल मदरबोर्ड है वो है जेब्रॉनिक्स का H61 मदरबोर्ड है। और ये जेब्रॉनिक्स की ये 1 साल की गारंटी के साथ आता है और काफ़ी अच्छा है ये भी। आप इसका सर्विस सेंटर इंडिया में है और ओवर सिटीज़ में मिल जाएंगे आपको इसका सर्विस सेंटर। आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये है 2,740 रुपये इसका आज के टाइम में चल रहा है, क्योंकि अभी ये दिवाली ऑफ़र भी चल रहा है। दिवाली का जो फेस्टिव ऑफर्स है वो आपको मिल जाएंगे। तो जैसे ही मैं ये वीडियो डालूँ, आप इसको जाके ऑनलाइन परचेज़ कर लीजिए, नहीं तो ये बहुत इससे ज़्यादा महंगे हो जाएंगे। इसमें खास बात है HDMI पोर्ट भी है। देखिए, HDMI पोर्ट हाई एंड मदरबोर्ड में आते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं, इसके लिए बेनिफिशियल रहेगा। उसके बाद आप चलते हैं रैम पे। रैम मैंने चूज़ किया है हाइनिक्स का 2GB DDR3 जो 440 में है। अभी मैंने इसलिए 2GB लिया है। जिसको 2GB लेना वो 2GB ले ले। एक्चुअली क्या, इस मदरबोर्ड तो 2 स्लॉट होते हैं रैम के, तो आप इसमें इस स्लॉट में आप वो लगा सकते हैं, दो रैम लगा सकते हैं। तो पहले आप 2GB लीजिए, इसको बनाइए, और नहीं है तो दो 2GB के ऑर्डर कर दीजिए, तो ये आपको 4GB तक का हो जाएगा। उसके बाद है मैंने लिया है जेब्रॉनिक्स फ्रंटेक का ये कैबिनेट। ये मार्केट में बहुत महंगे मिल रहे हैं। अगर ऑफलाइन इसी को जाएंगे तो ये 1,000 या 1,100 का विथ पावर सप्लाई मिल जाएगा। ये भी है विथ पावर सप्लाई है, ये देखिए इनबिल्ट पावर सप्लाई है इसमें भी। ये पावर सप्लाई लगा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, ये पावर सप्लाई है। तो ये अभी आपको 1,899 यानी 1,900 रुपये तक का पड़ जाएगा। अगर आप ऑफलाइन लेते हैं इस चीज़ को तो काफ़ी सस्ता पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं माउस की तरफ। ये ही जेब्रॉनिक्स का माउस है। ये 143 रुपीज़ का आपको अभी आज के डेट में ऑनलाइन मिल रहा है। यानी आज मैं देख रहा हूँ, आज तारीख है 18 और 18 तारीख को ये इतने में मिल रहा है। अभी ऑफ़र चल रहा है, इसलिए आप इसको जल्दी से जल्दी परचेज़ कर सकते हैं। और ये है कीबोर्ड, ये भी जेब्रॉनिक्स का है। ये 276 रुपीज़ में है। तो टोटल अगर मैं करूँ इनका, तो टोटल करने पे अगर देखूँ करके, तो आपको लगभग ये पड़ता है, जैसे ये 276, ठीक है। उसके बाद आता है 143 सॉरी प्लस 143 प्लस आप आ जाए 1899 प्लस आ जाए आप 440 प्लस 2740 प्लस ये ले लें 1500। ये आपको
6,998 का पड़ेगा, मतलब 6,998 का। तो ये बेस्ट डील है अभी जो आप पीसी बिल्ड सकते हैं। इस पीसी में आप अपना बेसिक ऑफिस वर्क कर सकते हैं। बच्चों के लिए पीसी काफ़ी अच्छा है, जो बच्चे पढ़ते हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, और उनके लिए भी बहुत अच्छा है। और इससे आप हल्का फुल्का गेम जो वो भी खेल सकते हैं, ऑनलाइन सर्फिंग कर सकते हैं, फेसबुक यूट्यूब भी चला सकते हैं। लेकिन हैवी गेम के लिए ये नहीं है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छा बजट मेरे को लग रहा है। बजट ये पीसी बन जाएगा। बस यही बताना है, आप जल्दी से जल्दी इसको बाय कीजिए। थैंक्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।